नमस्कार दोस्तों, योर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको सर्दी जुखाम का एक ऐसा उपाय लेकर आए हैं। यदि आप इसको आजमाएंगे तो आपका जो सर्दी जुखाम है वह बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा। सर्दी जुखाम का दुश्मन नींबू और काली मिर्च का ये जबरदस्त नुस्खा आप आजमाकर आप जरूर देखिए, क्योंकि ठंड के मौसम में सर्दी जुखाम, कफ, साइनसाइटिस, दमा जैसी समस्याएं अक्सर बढ़ जाती हैं। एक शोध के मुताबिक इस मौसम में एक वयस्क को 2 से 4 बार सर्दी होती ही है। ऐसे में हर बार सर्दी के लिए हमें डॉक्टरी इलाज कराना संभव नहीं हो पाता। ऐसे में क्यों ना हम घर में मौजूद कुछ ऐसे उपाय आजमाएं जिससे सर्दी भी ठीक हो जाएगी और ये आपकी जेब पर भारी भी नहीं पड़ेगा। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो ये सोचते हैं कि नींबू का सेवन सर्दियों में करने से आपकी सेहत को नुकसान हो सकता है, तो आप गलत सोच रहे हैं। सर्दी जुखाम से तुरंत राहत पाने के लिए नींबू और काली मिर्च का ये जबरदस्त नुस्खा आपकी मदद जरूर करेगा और आपका सर्दी जुखाम जड़ से खत्म कर देगा। नींबू और काली मिर्च। नींबू के साथ काली मिर्च का सेवन करने से शरीर में जमा हुआ कफ ढीला होकर बाहर निकल जाता है। इसके लिए आपके आधे कटे नींबू पर काली मिर्च छिड़ककर चूसने से आपको कफ में तुरंत आराम मिलता है। दूसरी चीज, किशमिश। किशमिश का सेवन करने से भी जुखाम में आराम मिलता है। इसके लिए सबसे पहले किशमिश पीसकर पानी के साथ उसका पेस्ट बना लें। इसमें शक्कर डालकर उबालें और ठंडा होने के लिए छोड़ दें। रोज रात सोने से पहले इसका सेवन करने से आपका जुकाम दूर हो जाएगा। तीसरी चीज और जो सबसे अच्छी चीज है, तुलसी। तुलसी सर्दी से आराम दिलाने में आपकी काफी मदद करती है। आयुर्वेदिक दवाओं में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। आप चाहे तो तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर काढ़ा बनाकर ले सकते हैं, या फिर आप इसको चाय के साथ भी ले सकते हैं। ठंड लगने पर यह बेहद फायदेमंद होती है। तो दोस्तों, ये 3 ऐसे घरेलू नुस्खे थे। यदि आप इनको आजमाएंगे तो आपकी जो सर्दियों में जो आपको जुखाम होने की समस्या है, आप उसको जड़ से खत्म कर सकते हैं और आपको फिर वो पूरी सर्दी कभी भी नहीं होगी। हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। यदि आपको आज की जानकारी पसंद आए तो इसको आप अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल के बटन पर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि हम इसमें जो भी नई नई वीडियोस डालते हैं वे आपके पास सबसे पहले आएगी। धन्यवाद।